वैज्ञानिकों ने 2002 में भेजे थे सिग्नल। क्या एलियंस तक पहुंच गई इंसान की आवाज आने वाला है जवाब। एलियंस की खोज को लेकर कई तरह के दावे और कई प्रयास किए जा चुके हैं। अगर किसी दिन वैज्ञानिकों और एलियंस के बीच संपर्क स्थापित हो जाता है तो यह आश्चर्य की बात नहीं होगी। दरअसल यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के वैज्ञानिकों की एक टीम का मानना है कि एलियंस 2029 तक पृथ्वी से संपर्क कर सकते हैं। साल 2002 में नासा ने डेटा भेजने और कम्युनिकेशन स्थापित करने के लिए एक नियमित प्रोटोकॉल में पायनियर 10 प्रोब के लिए रेडियो तरंगें भेजी थीं। यह सिग्नल हमारे प्लैनेट से करीब 27 प्रकाश वर्ष दूर मौजूद एक तारे तक भी पहुंचा था। शोधकर्ताओं को उम्मीद है कि इस सिग्नल को एलियंस ने इंटरसेप्ट किया था जो अपना जवाब पृथ्वी पर वापस भेज सकते हैं।